ये है टायर बलूनिंग। जब एक छोटे से आरसी कार टायर को 80-85 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा की स्पीड से चलने पे मजबूर कर दिया जाए तो उससे बढ़ जाते हैं आरपीएम, जिसकी वजह से टायर्स पे लग जाता है एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो उन टायर्स को रिम से दूर पुश करने की कोशिश करता है। और हमारी हाई स्पीड आरसी कार्स में सॉफ्ट हाई ट्रैक्शन कैटेगरी वाले टायर्स होते हैं, ये वाला टायर्स रेसर्स के लिए यूज करते हैं, जिससे ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग विजुअल देखने को मिलता है जो ज्यादातर आरसी रेसर्स के लिए एक सरदर्द है, क्योंकि इससे कार का हाई स्पीड बैलेंस ऑफ हो जाता है। इस वजह से बहुत एक्सट्रीम स्पीड्स में ये टायर्स फट भी सकते हैं, जिसके लिए कुछ लोग यूज करते हैं महंगे बेल्टेड टायर्स।